ब्रेकें बड़ी लूज़ हो चुकी हैं। अभी ये चाइना के ही ख़रीदें और इसकी कीमत है कोई 350 से 400 के। ये तो बिल्कुल ख़त्म नहीं हो गए। बिल्कुल, ये देखें ना, लोया नज़र आ रहा है। अब इसकी हालत देखो और उसकी हालत देखो। ये तो बिल्कुल ब्रांड नहीं है। ये देखें जी, एक बॉक्स मुझे पसंद है और ये समझ लें कि बस नॉर्मल सामान रखने के लिए। कौन सी है? ओके। और ये बाइक के ऊपर ऐसा कुछ लग रहा है, लगा के दिखाने लगे। ये है JDR का और वो भैंस, ये तो पीछे कोई नज़र ही नहीं आ रहा। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब खैरियत होंगे। आज हम आए हुए हैं न्यू पार्क ट्रेडिंग और बाइक के जो डिस्पैच चेंज कराने थे और भी 2-3 काम हैं, तो आज की वीडियो देखिएगा, बड़ा मज़ा आएगा। बस साथ रहिएगा, एंजॉय कीजिए। अच्छा तो भाई, अभी हम अपने बाइक के डिस्पैच चेंज करने लगे हैं जी। और ये उस्ताद भाई आता है ना करने हैं। मेरे ना बाइक की ना ब्रेकें बड़ी लूज़ हो चुकी हैं। अभी ये चाइना के ही ख़रीदें और इसकी कीमत है कोई 350 से 400 के करीब। और अभी ये डिस्पैच चेंज करने लगा लड़का। इसके अंदर मक्खियाँ होगी, मक्खियाँ खोलनी है। अभी डिस्पैच की मैं हालत दिखाता हूँ आपको। ओए, ये तो बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं। ये देखें जी, बिल्कुल प्लेन हो चुके हैं। अच्छे टाइम खुलवा लिए। ये तो ख़त्म हुए हैं ना जी, ये तभी तो ख़त्म हुए। देखे ना, तवे को अगर ये आप जल्दी चेंज ना करवाओ ना, हाँ, तो ये तवा आपका जो है ना खड्डे पाड़ जाते हैं। हाँ, और ये तवा जो है ना बिल्कुल है। ख़त्म हो जाता है, ये काम करना छोड़ जाता है। चल भाई, अच्छा ये मक्खियाँ इसकी खोलनी है जी। बहुत आसान है, कारीगर के लिए आसान है, हमारे लिए नुकसान है। नहीं यार, मैं के लिए मुश्किल है। मैं भी कार ही लेना था, लेकिन वो मैंने कहा खुद पंगे लेने से बेहतर है। नहीं, अच्छी बात, आना चाहिए। इतना बहुत बंदे को आना चाहिए। ज़ाहिर बात है, कहीं बंदा फंस जाता है सफ़र में। इस तरह ही ये इस पर 2 बुश लगे थे कि अंदर वाली साइड पे, ठीक है, और एक इधर बाहर वाली साइड। दिखाएं क्या हालत है ये इसकी। ये देखें, ये तो बिल्कुल ख़त्म नहीं हो गए। बिल्कुल, ये देखें ना, लोया नज़र आ रहा है। अब इसकी हालत देखो और उसकी हालत देखो। ये तो बिल्कुल ब्रांड नहीं है। ये देखें, हाँ भाई, ये तो बिल्कुल ख़त्म हुए में, बिल्कुल भी जगह नहीं है। चलो अब आपके हाथ भी काले होंगे। कोई बात नहीं, वो काले हाथ होंगे तो फिर कमाएंगे ना कुछ। बिल्कुल, हाथ काले होंगे तो फिर पता क्या, इस तरह ही है। बस तसल्ली से लगाना है। नज़र भी है वहाँ कि मिर्चा लगी है ने। अच्छा, ये सिलेंडर है, मास्टर सिलेंडर। वो यार मेरे पास वो स्प्रे पड़ी थी, लेकिन लेके नहीं आया मैं। कौन सी? वो स्प्रे होती है ब्रेक की, ये कैलिपर कह रहा हूँ इसको धोने के लिए। अच्छा, हाँ, कैलिपर धोने के लिए। डिक्रीजर कहते हैं उसे। ऑयल चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती। किसकी? ब्रेक ऑयल? हाँ, नहीं, 2 साल हो गए, लिखा होता है 2 साल बाद चेंज। वो ऊपर ऑप्शन देता है ना ब्रेक ऑयल का। अभी देखते हैं ना, वो आ ही जाए। हाँ जी, ये पैड डालेंगे, देखेंगे ऑयल ऊपर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो फिर फिल कर देंगे। ये देखेंगे ऑयल ऊपर आ गया, ऑयल बिल्कुल काला हुआ है। ऑयल भी ना रिप्लेस होने वाला है, लेकिन चलो पैड आपके डाल के मैं पैड डाल के जी। हाँ ठीक है, प्लेन पेच करते सही हो गया। चलो जी, अब इधर भी ना ऑयल ऊपर आ गया। पहले बिल्कुल पता लग रहा है। हाँ, पहले बिल्कुल लेवल डाउन था, अब आप तो हो चुका है। सही हो गया यार, ये फिर काम कर दिया। ये अच्छा हुआ टाइम से दिलवा ली। वो मक्खियाँ लगा दी हैं जी, मक्खियों के बगैर निकलना है, अगर मक्खियाँ ना हो। अच्छा, ये अच्छा काम कर दिया। ये वैसे 13,000 चले, ये कितने चल जाएंगे ये वाले चैनल लगाए जो? ये से साथ ही चले 1300 चलेंगे। नहीं, बात खरी करते हैं हम। देखिए, चाहे ना चले शाम तक, ना चले तो शाम तक। नहीं, मैं बाइक की ट्यूनिंग खुद ही करता हूँ घर में, सच्ची बात बताऊँ, ठीक है ना। हर चीज़ चिट्टा पिट्टा खुद ही खोल लेता हूँ। ये था, मैंने कहा चलो पहली बार एक्सपीरियंस में देख लूँगा कि कैसे काम होता है, नेक्स्ट टाइम खुद ही डाल लेंगे। ये सही टाइट कर दिए, डाले ना। अब ब्रेक बिल्कुल नरम है। हाँ, ये कुछ करेंगे, ये तो पंप ब्रेक होगी ना, अपनी जगह पे आ जाएगी। मगर ब्रेक डाली बिल्कुल ठीक है। टायर को आना ठीक है जी, ओके हो गया। ब्रेक ऑयल बिल्कुल पूरा है अभी। हाँ, अभी तो पूरा ही है वो, देखिए क्योंकि साफ नहीं, काला हो गया है। नहीं, ब्लैक नहीं, साफ है बिल्कुल। अच्छा, ये काला होता नहीं, इसमें कौन सा पिस्टन चल रहा है। सही हो गया।
चलो ये काम तो हुआ। पिछले दिनों बारिशें काफ़ी ज़्यादा हुई हैं और मैं एक चीज़ दिखाना भूल गया था, मैंने आगे एक एलईडी भी चेंज की है। ये देखें जी, ये जो इधर एक एलईडी है आपको नज़र नहीं आएगी, ये इसके अंदर ना मैंने नॉर्थ साइड की एलईडी लगा दी। पहले यहाँ पे ऑरेंज लगी हुई थी, अब मैंने वाइट कलर की लगा दी है, ये जिस तरह के देख सकते हैं जी। और ये नए कैमरे का रिजल्ट हम ट्राई कर रहे हैं, वॉइस क्वालिटी और प्लस आप बताएं कि जी कलर कैसे हैं इसके। बाकी ये वर्कशॉप है जी न्यू पार्क ट्रेडिंग की, एमबी ट्रेडिंग के नाम से। और यहाँ पे ये कौन सा बाइक है यार? BMW ओरिजिनल है। ओरिजिनल। ये स्टार्ट के साउंड नहीं सुना सकते इसके? चाबी यार, चाबी पूछे चाबी। ओए होए यार, इसका साउंड क्या कमाल है। स्टार्ट करने से पहले आपको चीज़ें दिखा देता हूँ। सबसे पहले इसके जो टायर्स हैं, सॉरी रिम्स हैं, जो कि उसके ऊपर पेंट की है। और एग्जॉस्ट देख सकते हैं एसी प्रोजेक्ट। उसके बाद इस तरफ भी रंग की है, जैसा कि देख सकते हैं। ये थोड़ी छोटी छोटी मॉडिफिकेशंस की हैं। और यहाँ पे क्या किए? स्टिकर वगैरह सारे नए अच्छा अच्छा, नए नए हैंडमेड बनाए। ठीक है ठीक है। लाइट अच्छा, स्मोक की है, ठीक है। रिमोट की ग्रिप डले हैं। रिजमो के ग्रिप्स वगैरह स्टार्ट करें तो। ओए ओए, इसने तो कान पे ना एम्पलीफायर फाड़ दिए। डज डज। बाइक की ना ज़रा बैटरी सेट करने लगे हैं। हम उतनी देर आपको वर्कशॉप दिखाता हूँ। यहाँ पे इनका रैपिंग का भी काम शुरू कर लिया इन्होंने अपना। की चेन रैपिंग हर चीज़ देते, नंबर प्लेट्स ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पे कर रहे हैं। हाँ, नई बाइक ली है जी, क्या बात है जी। 4 व्हीलर की ज़्यादा ट्राई ले लो, ज़्यादा बेहतर है। ज़बरदस्त। आया मैं असल में था अपने बाइक का सिलेंसर का बेंड बनवाने, लेकिन बेंड आज फिर नहीं बन पाया माजरत के साथ, नहीं तो आज आपको सीन दिखाते। और अभी वर्कशॉप देखते हैं क्या सीन है। और ये है मेरी लॉरी। पीछे तक गंजा हो गया यार, मोटा टायर जब से निकाला ना पतला लगने लग गया बाइक। एक अपने बाइक का मसला है जी, वो सेल्फ मारो ना तो कुप्पी टक टक करती है। अभी तो स्टार्ट हो गया। ये आवाज़ आ रही टक टक की, ये देखें। तो ये ना इसकी कुप्पी कमज़ोर हो चुकी है सेल्फ वाली, तो वो चेंज करेंगे। और ये कहते हैं ये चाइना वाली होती हैं, बेकार थी। आप इसके अंदर गाड़ी के लिए एल्ट्रेशन करके लगाएं, आपका काम यस हो जाएगा। तो ये है कि मैं अपनी वर्कशॉप से ले आऊँगा गाड़ी वाली कुप्पी, तो ये लगा देंगे। तो वो भी प्रोसेसिंग आपको दिखा दूँगा। और अभी बस मेरा ये बेंड का रोला था। बेंड का रोला ये कि यहाँ से ना काफ़ी ज़्यादा बाहर निकला हुआ है, तो ये यहाँ से इसको अलाइन करके लेके जाना है। तो वो अभी बैंड इनके पास पड़ा नहीं है, तो इंशाल्लाह कल की डेट में इंशाल्लाह इसका मैं काम करवा लूँगा। और अगर हो गया तो मैं पूरी वीडियो बना के ना आपको सारा सीन दिखा। ये देखें जी, एक बॉक्स मुझे पसंद है और ये समझ लें कि बस नॉर्मल सामान रखने के लिए। कौन सी है? ओके ओके। और ये बाइक के ऊपर ऐसा कुछ लग रहा है, लगवा लेना चाहिए कि नहीं? इसमें हेलमेट नहीं आएगा लेकिन इससे ऊपर एक आता है JDR कंपनी का, उसके अंदर हेलमेट भी आ जाता है। वो बड़ा भी है। ये ज़रा इकोनॉमिकल मतलब कि नॉर्मल साइज़ का है। उसमें आप हेलमेट ग्लव्स ये चीज़ें आप, हाँ उसमें तो सारी चीज़ें आ जाती है ना। ये लगवा लीजिए, लेकिन इसमें एक रोल है, ये उतरेगा नहीं आएगा और उतरेगा भी नहीं। ये उतरेगा, ये उतरता नहीं है। हाँ जी, ये पक्का फिक्स हो जाता है। जो बड़ा वो उतर जाता है, उस पर पुश बटन लगा हुआ होता है ना, उस पर हाँ, चाबी लगाएंगे तो पुश बटन लगाएंगे तो बाहर आ। वो उतर जाता है, बिल्कुल ऐसे ही है। आप लोग बताएं जी कमेंट बॉक्स में। वैसे तो अच्छा लग रहा है इससे पूरे बाइक के रंग के साथ, रंग गया है पूरा, कलर भी मैच है, कलर भी मैच हो गया। वैसे अच्छी चीज़ है। पिज़्ज़ा डिलीवरी वाला तो नहीं लग रहा है? लग रहा है। उस दिन छोटे बाइक मोंकी पे लगाया तो बिल्कुल पिज़्ज़ा डिलीवरी लग रहा था। अच्छा, छोटा लगा के दिखाने लगे। ये है JDR का, और वो भैंस ये तो पीछे कोई नज़र ही नहीं आ रहा। इसमें मजे की बात है ब्राज़ी, ये टेक भी आप लगा सकते हैं, टूटेगा नहीं है। हाँ अच्छा, हाँ टेक बाइक भी के बना है। टेक पे। ठीक है, ये बंदा उतार के लेके जा सकता है। ये लेके जा सकते हैं, पुश बटन है ये किया तो ये पुश बटन आपने दबाया तो ये उतर जाएगा। ये इसका ये push बहुत button बड़ा है। होता है। ये सबसे बड़ा साइज़ तो नहीं है ये? नहीं ये मिड वाला साइज़ है। ओह, ये तो बहुत बड़ा है भाई। लेकिन मगर यार इस इसमें तरह का चाहिए, हेलमेट वगैरह रुलते रहते हैं, बंदा इसमें ही डाल के रख ले। इसमें 100 आपकी इतनी चीजें आ सकती हैं। हाँ ये काम की चीज़ है हाँ काफ़ी। जी। चलो जैसे देखते हैं। आप लैपटॉप रखना चाहिए, लैपटॉप रख सकते हैं। वो तो बात की बात है ना, लेकिन काफ़ी चीज़ें आ सकती हैं, बंदा हैंड फ्री हो जाता है, इसमें सामान रखे फिरता रहे। चलें जी, ये इसके बारे में कुछ करते हैं। ये 9,500 रुपये का आता है इसमें, ये छोटे साइज़ वाला।
ये छोटे साइज़ वाला है? नहीं नहीं, ये बड़ा साइज है। इस 9,500 का वो छोटे वाला है, और बड़े वाला जो है वो मेरे ख्याल से 12 से 14,000 रुपये का, मुझे सही याद नहीं आ रहा। और जो दूसरा ये वाला, ये 6,000 रुपये का, ये वाला जो अभी रखा है। ये वैसे इन बाइकों में अच्छा लगे ये वाला। ये छोटी मोटी बाइक होगी, हाँ। स्कूटी होगी, स्कूटी वगैरह में अच्छा भी लगे। अच्छा लगता है। ये है जी फैसल भाई की न्यू पार्क ट्रेडिंग। ओह आ गए फैसल भाई, मैंने ब्रेक पैड लिए हैं। कल पहले ले गया तो गुम गए। कितने के हैं? गुम गए, गाड़ी गुम गए। ये कितने के वैसे ब्रेक पैड? 450 के। ठीक है, मैंने भी इतनी बताए थे। और सुनाए, ठीक है, चेक करें जी। आई ये चेक करें, हसीन लग रहे हैं। असल भाई मुझे ना इरिडियम प्लग चाहिए, असल में कंटेंट बनाने के लिए कुछ है नहीं तो मेरा जनरल प्लग भी बहुत अच्छा है। ट्राई मारना चाहते हैं इससे होता क्या है। तो ये कौन से रखे हुए आपने? ये चाइनीज़ है स्पार्क प्लग। अच्छा ठीक है। और इसमें जो है 1 to 5 सीसी के लिए भी फिलहाल हमारे पास मौजूद है। 1 to 5 सीसी की? अच्छा, वो उनके लिए नहीं है, जीएस वगैरह के और YBR के? YBR GS का भी फिलहाल ख़त्म है, वो भी आना है स्टॉक, तो फिर अपडेट करेंगे। अभी जो है होंडा की RT बाउंस वाले से 3 टिप जो है हमारे पास पड़ा हुआ है। अच्छा, ये होंडा के लिए रखा हुआ आपने? 3 टिप। सही। अच्छा, ये 3 टिप है ये? जी, ये देखें, यहाँ पे दिखाना ये। ओ ठीक है, हो जा फोकस। नाइस। अच्छा, 3 टिप। ये है चाइनीज़ है ये चाइनीज़ है अच्छी क्वालिटी में, लेकिन ये है कि 1 to 5 के तो लिए ये कितने का आता है ये वाला? ये वाला 1700 का 1700। ये भी मैं सस्ता नहीं है। हाँ जी, मैं कहा ये भी सस्ता नहीं है। किसान में कोई चीज़ सस्ती नहीं है। इनके मैंने वीडियोस डाली थी, मेरे ख्याल से बिक गए। हाँ, ये भी मज़ीद कोई कलर है इसमें। अच्छा, कलर आए हैं और ठीक है। और ये मेटालिक कलर है, गन ग्रे कलर है, उसके बाद ग्रीन कलर है। हाँ, ये वाला मैट ग्रीन सही हो गया। और मिचेलिन के टायर भी लेके आ गए हैं जी, मुबारक हो। टायर है, और टिम्सन में भी टायर काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज थी, टिम्सन के भी टायर आ चुके हैं। ये देखें जी मिचेलिन के टायर। बाइक में मोस्टली फ्रंट के ऊपर 120, 70, 17 और रियर के ऊपर जो है 190 और 200 में हमारे पास टायर मौजूद है। ये कितने माइलेज चल जाते हैं? डिपेंड करता है यूजेज के ऊपर। 2-2, 3-3 साल कुछ भी नहीं होता इन टायर्स को। बाकी अगर ज़्यादा इसके ऊपर रिमांड लिया जाए या इसके ऊपर बर्न आउट किया जाए तभी ये टायर। हाँ, वो तो जाहिर बात है, वो जाती जितनी करेंगे। आप यूज़ करें 3-4 साल तक ये टायर को कुछ भी नहीं होता। 3-4 साल नहीं चाहिए कुछ होता है। स्पेन के टायर है मिचेलिन, हाँ, ये इससे ऊपर कोई ब्रांड इससे ही ऊपर नहीं। ब्रांड ही नहीं। योकोहामा, मिचेलिन, ब्रिजस्टोन, ये बहुत ऊपर के ब्रांड है। यही है, जितने भी जो स्पोर्ट्स बाइक उनके यही वाले टायर यूज़ किए जाते हैं। ठीक। चलते फिरते भी हम एक शॉप पर आए हैं और यहाँ पे मुझे एक हेलमेट पसंद आया, निकालें सर। तो इन फ्यूचर अगर कोई सीन हुआ तो ये वाला हेलमेट ज़रूर खरीदेंगे। ये क्या नाम है? बिलमोरा सुना था जी। बिलमोला ये नेक्स्ट एडिशन है। अच्छा, ये बहुत प्यारा। ECR रेटेड होता है। ठीक है, घुमाएं। अच्छा, ये फुल फेस है, खुलता नहीं है? ये फ्लिप अप नहीं है, मॉड्यूलर नहीं है ये। अच्छा, ये मॉड्यूलर dual वाइजर है। अच्छा, ड्यूल वाइजर है। एक वाइजर ट्रांसपेरेंट है और एक टिंटेड गोल्ड टिंटेड वाइजर है और एक ब्लैक वाइजर है। अच्छा ठीक है, सही है। इसके पार्ट्स मिल जाते हैं? हाँ जी, पार्ट्स वगैरह सारे मिल जाते हैं। शीशा वगैरह टूट जाए तो? शीशा वगैरह मिल जाता है बिल्कुल। ठीक है। इसमें वो लग सकता है माइक वगैरह? हाँ जी, इंटरकॉम की प्रॉपर स्पेस है इसमें। अच्छा, इंटरकॉम वगैरह जो लगा। ठीक है। हाई स्पीड वाइजर लॉक भी होता है इसमें। ये कितने का? ये इस टाइम 23,000 का। 23,000 का। ठीक है, ये बहुत प्यारा हेलमेट है यार, मस्त। चलें जी, इंशाल्लाह करेंगे आपसे कोई ना कोई। ये भाई हैं जी। अभी मेरे बाइक का एक मसला निकला है जी, वो अभी इलेक्ट्रिशियन नहीं है। ये वाली इसमें येलो लाइट नहीं चल रही, वाइट चल रही है लेकिन येलो नहीं चल रही, पता नहीं क्या मसला हुआ है। और इलेक्ट्रिशियन भी अभी छुट्टी पे है। तो ये है कि इसका भी एक काम करवाना रह गया और एक एग्जॉस्ट का भी काम कराना रह गया। ठीक है, इन दोनों का काम रहता है। तो इंशाल्लाह कल आके ये वाला काम कंप्लीट करवा के जाऊँगा यहाँ से। तो ये बहुत ज़रूरी है अभी के लिए।